नमस्कार साथी, खुशी नेचुरल केयर चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत है। यह एक परिवार है। इस परिवार में हम प्राकृतिक चिकित्सा के माध्यम से बीमारियों को दूर करते हैं और बहुत सारी बीमारियों के लिए हमने इस चैनल पर अभी तक वीडियो शेयर किए हैं। आज उसी क्रम में हम खांसी के लिए प्राकृतिक चिकित्सा के उपचार या फिर कहें घरेलू उपचार शेयर कर रहे हैं। आप इन उपचारों को देखेंगे और खांसी होने पर काम में लेंगे। खांसी के लिए घरेलू उपचार नंबर 1 चम्मच अदरक का रस लेते हैं, उसमें 1/4 शहद मिलाकर चुटकी भर हल्दी मिलाकर के तीनों को मिलाते हैं और उसको पीने से खांसी में लाभ होता है। पुरानी से पुरानी खांसी को दूर भगाया जा सकता है। नंबर 2 1 चम्मच शहद में पिसी हुई काली मिर्च मिलाते हैं और उसको पीने से भी खांसी में लाभ होता है। पुरानी से पुरानी खांसी को उसके माध्यम से दूर भगाया जा सकता है। 1 बड़ा चम्मच अजवाइन के पत्तों का रस लेंगे और उसमें हल्दी मिला करके उसे गर्म करेंगे। ठंडा होने पर उसमें शहद मिलाएंगे और शहद मिला कर के उसे पिएंगे। उससे भी पुरानी से पुरानी खांसी दूर हो जाती है। नंबर 4 भुने हुए चने, उनके साथ काली मिर्च खाने से भी खांसी में लाभ होता है। पुरानी से पुरानी खांसी को दूर भगाया जा सकता है। नंबर 5 चाय बनाते समय चाय में अदरक डालेंगे और चाय को छानने के बाद उस अदरक को चूसने से भी खांसी में लाभ होता है। इन सभी उपचारों को आप अपनाएंगे और इनके माध्यम से पुरानी खांसी को दूर भगाएंगे। खांसी जैसी कोई भी समस्या होने पर आप इन उपचारों का उपयोग करें। अपने सभी साथियों में हमारे चैनल को शेयर करें, बेल आइकन प्रेस करें और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में सब्सक्राइब करें। आप स्वयं भी सब्सक्राइब करें, अपने मित्रों से भी सब्सक्राइब करें।